हेलो डियर स्टूडेंट्स, देखिए बच्चों, आज हम लेसन 4 ए ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड के क्वेश्चंस का आंसर करें। सबसे पहले देखते हैं बुक वर्क। और ये बुक जो पहला और दूसरा क्वेश्चन है आप बुक में ही करेंगे। उसके बाद जो मैं क्वेश्चन कराऊंगा वे बुक में करेंगे और कुछ क्वेश्चन आप अपने कॉपी में करेंगे। कॉपी में कौन कौन से क्वेश्चन करेंगे आप? 4, 5, 6, 7 ये आप अपनी कॉपी में करेंगे और बाकी क्वेश्चन आप अपनी बुक में करेंगे। पहला क्वेश्चन देखेंगे, सही बच्चे ध्यान से समझेंगे। हियर आर सम हेडिंग्स फॉर पैराग्राफ्स इन द टेक्स्ट। टेक्स्ट में कुछ पैराग्राफ के लिए हेडिंग दी गई है। राइट द नंबर, उन पर नंबर लिखने हैं। ऑफ द पैराग्राफ ऑफ ईच टाइटल अगेंस्ट द हेडिंग। द फर्स्ट वन इज डन फॉर यू। पहला करके दिखाया गया है। जैसे पहला है आइंस्टीन इक्वेशन, इस पर नंबर 9 पे आया है। ये इस पैसेज में क्या आया, नंबर 9 पे आया है, तो उस पर नंबर 9 डालेंगे। सही बच्चे। आइंस्टीन मीट्स हिज फ्यूचर वाइफ, ये नंबर 7 डालेंगे इस पर। द मेकिंग ऑफ वोयलिनिस्ट, इस पर डालेंगे आप नंबर 3। मिलेवा एंड आइंस्टीन मदर, नंबर 10 डालेंगे। ए लेटर दैट लॉन्च्ड द आर्म्स रेस, इस पर डालेंगे 15। ए डेस्क ड्रॉयर फुल ऑफ आइडियाज, नंबर 8। मैरिज एंड डिवोर्स, नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए। हु हैड दीज ओपिनियंस अबाउट आइंस्टीन, यानी आइंस्टीन के विषय में ये ओपिनियन किसने दी? ही वाज बोरिंग, ये कौन कहता था उसको? फ्रेंड्स, उसके दोस्त। ही वॉज स्टूपिड, वह मूर्ख। एंड वुड नेवर सक्सीड, अपने जीवन में कभी सफल नहीं हुए, वो कौन कहता था? उसका हेड मास्टर, उसका हेड मास्टर कहता था। अब देखिए 3, ही वॉज फ्रीक। फ्रीक में क्या होता है? फ्रीक में होता है एकदम अलग, निराला। वह एक निराला था, कौन कहता था? उसकी माता जी। किसको कहती थी? आइंस्टीन को, या अपने लड़के को। अब देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 3। एक्सप्लेन व्हाट रीजन्स फॉर फॉलोइंग आर, निम्नलिखित के पीछे क्या कारण थे? कारण देखेंगे। आइंस्टीन लिविंग द स्कूल इन म्यूनिक फॉर गुड, यानी आइंस्टीन ने अच्छाई के लिए म्यूनिक में स्कूल छोड़ दिया। इसका देखिए रीजन, देखिए क्यों छोड़ दिया। इट वाज, उसने छोड़ दिया बिकॉज होगी एल्बर्ट हेट द एक्सट्रीम डिसिप्लिन एंड ऑर्डर ऑफ द स्कूल, यानी आइंस्टीन क्या करते थे? घृणा करते थे अधिक डिसिप्लिन से, अधिक अनुशासन से। एंड ऑर्डर ऑफ स्कूल, और कानून व्यवस्था की स्कूल से क्या करते थे? घृणा करते थे। इस वजह से उन्होंने म्यूनिक का स्कूल छोड़ दिया। सेकंड देखिए, सेकंड में क्या कहता है? आइंस्टीन वांटिंग टू स्टडी इन स्विट्जरलैंड रादर देन म्यूनिक, ये म्यूनिक की अपेक्षा स्विट्जरलैंड में वो अधिक स्विट्जरलैंड में पढ़ना चाहते थे। क्यों? देखिए इट वाज, ऐसा था बिकॉज, क्योंकि स्विट्जरलैंड वाज रादर लिबरल देन म्यूनिक, क्योंकि स्विट्जरलैंड म्यूनिक की अपेक्षा अधिक क्या था? लिबरल था। यानी लिबरल मीन्स क्या होता है? स्वाधीन था। आइंस्टीन सीइंग इन मिलेवा एन एली, आइंस्टीन इन मिलेवा, मिलेवा एन एली में देखता है, क्या देखता है? इट वॉज, ऐसा था बिकॉज, क्योंकि शी वॉज हिज फेलो, वह उसका साथी था। एन इंटेलिजेंट लाइक एल्बर्ट आइंस्टीन, और एक एल्बर्ट आइंस्टीन की तरह क्या था? इंटेलिजेंट था। कौन? मिलेवा एन एली, एक व्यक्ति का, एक उसके दोस्त का नाम था। पहले भी होता उसका दोस्त था, वो साथ में पढ़ने वाला। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए। यहाँ से आप क्वेश्चन नंबर 3 से आप अपनी कॉपी में करेंगे
क्वेश्चन नंबर 1 और 2 अपनी बुक में करना है आपको। व्हाट डिड आइंस्टीन कॉल्ड हिज डेस्क ड्रॉयर इन द पेटेंट ऑफिस? पेटेंट ऑफिस में अपने डेस्क की दराज का आइंस्टीन क्या कहता था? आइंस्टीन कॉल्ड द डेस्क ड्रॉयर इन द पेटेंट ऑफिस ब्यूरो ऑफ थियोरिटिकल फिजिक्स। आइंस्टीन अपने पेटेंट ऑफिस की डेस्क ड्रॉयर को क्या कहता था? थियोरिटिकल फिजिक्स। ही कॉल्ड इट, सो वह इसको इसलिए कहता था बिकॉज क्योंकि इट प्रोवाइडेड ही, वह इसको देती थी अप टू डेट नॉलेज ऑफ थियोरिटिकल फिजिक्स, वह उसको सैद्धांतिक फिजिक्स की क्या देती, नॉलेज देती थी। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, व्हाई डिड आइंस्टीन राइट ए लेटर टू फ्रैंकलिन रूजवेल्ट? फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के पास आइंस्टीन ने पत्र क्यों लिखा? देखो, नाजीज हैड कम टू पावर इन जर्मनी में नाजी सत्ता में आए थे। कम टू पावर में सत्ता में आना। आइंस्टीन हैड इमिग्रेटेड टू यूनाइटेड स्टेट, और आइंस्टीन यूनाइटेड स्टेट्स चले गए थे। साइंटिस्ट इन जर्मनी में वैज्ञानिक हैड डिस्कवर्ड द न्यूक्लियर फ्यूजन, वे नाभिकीय विखंडन की खोज उन्होंने की थी। डिस्कवर में तो खोज करना। एल्बर्ट आइंस्टीन जानता था द मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्ट्रक्शन कॉज बाय एन एटम बम, कि एक एटम बम के द्वारा विनाश के परिमाण को आइंस्टीन जानता था। नाजीर कुड प्ले हैवॉक में होता है विनाश। नाजी कहर ढा सकता था, यानी नाजी कहर ढा सकता था। क्यों? क्योंकि उन्होंने परमाणु बम की खोज की थी, इस वजह से वह कहर ढा सकता था। दैट इज वाई, यही कारण है। आगे देखिए, यही कारण है। ही रोट ए लेटर टू फ्रैंकलिन रूजवेल्ट वार्निंग हिम अबाउट द बम, यही कारण था कि उसने एक लेटर लिखा फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को, वार्निंग हिम अबाउट द बम के विषय में चेतावनी देने के लिए उसने फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को पत्र लिखा। आफ्टर दैट, इसके बाद अमेरिका स्टार्टेड टू बिल्ड एटम बम इन सीक्रेट, अमेरिका ने गुप्त रूप से बम बनाना शुरू कर दिया, यानी एटम बम बनाना उसने शुरू कर दिया। किसने? अमेरिका ने। पहले जर्मनी ने खोज की, फिर उसके बाद अमेरिका ने बनाना शुरू कर दिया। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, हाउ डिड आइंस्टीन रिएक्ट टू द बॉम्बिंग ऑफ द हिरोशिमा एंड नागासाकी? हिरोशिमा नागासाकी पर की गई बमबारी पर आइंस्टीन ने क्या प्रतिक्रिया की? आंसर देखेंगे, आइंस्टीन वॉज डीपली शेकन बाय द डिस्ट्रक्शन, में होता है विनाश, कॉज्ड बाय एटम बम। आइंस्टीन एटम बम के विनाश के कारण आइंस्टीन को बहुत अधिक धक्का लगा, बहुत गहरा आघात हुआ। यानी आइंस्टीन को एटम बम के विनाश से बहुत गहरा दुख हुआ। डीपली मीन्स सेकंड में होता है गहरा दुख, गहरी आघात। ही स्टार्टेड एन एजिटेशन में होता है आंदोलन, उसने आंदोलन शुरू किया। फॉर द एंड, अंत के लिए। टू द आर्म बिल्डअप, यानी हथियार बनाने के अंत के लिए उसने एक आंदोलन शुरू किया जिससे इसका अंत हो सके। क्वेश्चन नंबर 7, व्हाई डज द वर्ल्ड रिमेंबर आइंस्टीन एज ए वर्ल्ड सिटीजन? संसार आइंस्टीन को एक संसार के नागरिक के रूप में याद क्यों करता है? देखिए क्यों याद करता है। आफ्टर सीइंग द डिस्ट्रक्शन कॉज्ड बाय द एटम बम, एल्बर्ट आइंस्टीन स्टार्टेड एन एजिटेशन अगेंस्ट द आर्म रेस। जो कहता है आंसर में देखिए, आफ्टर सीइंग डिस्ट्रक्शन, विनाश देखने के बाद, एटम बम का विनाश देखने के बाद एल्बर्ट आइंस्टीन ने एक आंदोलन स्टार्ट में शुरू किया अगेंस्ट द आर्म रेस, यानी
आर्म हथियार की दौड़ के विरुद्ध एक उन्होंने आंदोलन शुरू किया। ही स्टार्टेड ए कैंपेन फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी। कैंपेन में होता है अभियान, पीस शांति और डेमोक्रेसी में होता है प्रजातंत्र। उन्होंने प्रजातंत्र और शांति के लिए एक अभियान शुरू किया। ही प्रपोज्ड द फॉर्मेशन मीन्स बनाना या रचना, ए वर्ल्ड गवर्नमेंट। उन्होंने विश्व सरकार के गठन का प्रस्ताव रखा। प्रोपोज में होता है प्रस्ताव रखना। सो इसलिए ही इज राइटली कॉल्ड द वर्ल्ड सिटीजन, और इसलिए उन्हें सही रूप से विश्व नागरिक कहा जाता था। वर्ल्ड सिटीजन में होता है विश्व नागरिक। आगे देखेंगे। इसका क्वेश्चन नंबर 8 देखिए। क्वेश्चन नंबर 8 सभी बच्चे अपनी बुक में ही करेंगे। और इसमें क्या करना आपको, हियर द सम फैक्ट्स, यहाँ पे कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं फ्रॉम आइंस्टीन लाइफ, आइंस्टीन के जीवन के। अरेंज दैम इन द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, और इनको सही रूप में हमें लिखना है कि पहले आइंस्टीन के जीवन में कौन सी घटना घटी, फिर उसके बाद दूसरी कौन सी घटना घटी, तीसरी कौन सी घटना घटी। उस पर हमें जो ये सेंटेंस दिए गए हैं इस पर हमें क्या लिखना है, नंबर लिखना है। देखिए सबसे पहले देखिए, आइंस्टीन इज बोर्न इन जर्मनी सिटी ऑफ यूल्म। इस पर डालेंगे आप नंबर 1। नंबर 2 देखिए, आइंस्टीन अटेंड्स ए हाई स्कूल म्यूनिक। नंबर 2। नंबर 3 डालेंगे आप, आइंस्टीन्स फैमिली मूव्स ए मिलान। नंबर 4 देखिए, टायर्ड ऑफ द स्कूल रेजिमेंटेशन आइंस्टीन विथड्रॉज फ्रॉम स्कूल। नंबर 4। नंबर 5, आइंस्टीन जॉइन्स ए यूनिवर्सिटी इन ज्यूरिच वेयर ही मीट्स मिलेवा उसका साथी था। नंबर 6 देखिए, ही वर्क्स इन ए पेटेंट ऑफिस एज ए टेक्निकल एक्सपर्ट। नंबर 7, he provides a new interpretation of gravity। नंबर 8 देखिए, आइंस्टीन पब्लिशेज हिज स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। इस पे नंबर 8 डालेंगे। नंबर 9, ही इज अवार्डेड द नोबेल प्राइज इन फिजिक्स। नंबर 11, आइंस्टीन राइट्स ए लेटर टू यूएस प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट एंड वार्न्स अगेंस्ट जर्मनीज बिल्डिंग ऑफ एन एटॉमिक बम। और ये लास्ट बचा है, आइंस्टीन डाइज। इस पे डालेंगे आप नंबर 12। नंबर 12 डालेंगे आप इस पे। आगे देखेंगे इसमें क्या करना है, आपको अंडरलाइन करना है केवल। हियर द सम सेंटेंस फ्रॉम द स्टोरी से कुछ सेंटेंस दिए गए हैं। चूज द वर्ड फ्रॉम द ब्रैकेट से वर्ड हमें चुनने हैं। विच कैन बी सब्सटीट्यूटेड फॉर द इटलाइड, और जो तिरछे लिखे हुए हैं, जैसे तिरछे लिखे हुए वर्ड इन सेंटेंस में कुछ तिरछे लिखे हुए हैं, उनके सब्सटीट्यूट यानी सेम अर्थ वाले हमें शब्द क्या करना है, अंडरलाइन करना है। ये भी आप अपनी बुक में ही करेंगे सही बच्चे। पहला सेंटेंस देखिए, ए फ्यू ईयर्स लेटर द मैरिज। इसमें फाल्टर क्या आएगा, इसमें बिकेम वीक। इसका मतलब होता है कमज़ोर होना। आगे देखेंगे सही बच्चे, आइंस्टीन वॉज कंस्टेंटली टू एट odds विद पीपल एट यूनिवर्सिटी। इसमें आएगा ऑन बैड टर्म्स। द न्यूज़पेपर प्रोक्लेम्ड की जगह स्थान का सेम मीनिंग क्या है, डिक्लेयर्ड। आइंस्टीन गॉट एवर फॉर इन्वॉल्व इन पॉलिटिक्स एजिटेटिंग में क्या होता है, आंदोलन। इसमें आएगा कैंपेनिंग आएगा इसमें। एट द एज ऑफ 15 आइंस्टीन फेल्ट सो स्टिफेड
दैट ही लेफ्ट द स्कूल फॉर गुड। इसमें फॉर गुड, गुड इसके लिए क्या आएगा, परमानेंटली। 6 में देखिए, 6 में तिरछा क्या है, एन अप्रोर, इसमें आएगा इन ए डेस्परेट स्टेट, यानी हताश अवस्था में। साइंस वाजंट द ओनली थिंग अपील्ड, इसमें आएगा इंटरेस्टेड। इसमें क्या आएगा बच्चों, इंटरेस्टेड। आगे देखेंगे, आगे देखिए बच्चों क्या है, कंप्लीट द सेंटेंस बिलो बाय द फिलिंग इन द ब्लैंक्स बाय द सुटेबल पार्टिसिपल क्लोज, यानी पार्टिसिपल भरना है हमें, यानी वर्ब में आईएनजी लगानी है, और जहाँ पे थर्ड फॉर्म आई है वहाँ पे क्या करना है, हमें हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। जहाँ पे हैज हैव के साथ थर्ड फॉर्म है तो हैविंग के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। पहला देखिए, द फायर फाइटर फाइनली पुट आउट द फायर, तो इसमें दे वर्कड को काट कर आप क्या लिखेंगे, वर्किंग। क्या लिखेंगे, वर्किंग अराउंड द क्लॉक। ये आप जहाँ पे फिलअप है, जहाँ पे डैश डैश है, ये यहाँ पे इसको भरेंगे। सेकंड देखिए, शी वॉच्ड द सनसेट अबाव द माउंटेन, तो इसमें सी को काट के आप नोटिस में क्या लगा देंगे, आएंगे नोटिसिंग। नोटिस में क्या लगाएंगे आप, आएंगे नोटिसिंग द कलर ब्लेंडिंग सॉफ्टली इनटू वन अनदर, यहाँ तक आप लिखेंगे। थर्ड देखिए, द एक्साइटेड हॉर्स पॉड द ग्राउंड रैपिडली, इसमें वाहिल नहीं है, वो क्या ले, नहीं हो जाएगा। फोर्थ देखिए, फोर्थ में क्या करेंगे आप, इसमें आई फाउंड माई सेल्फ, तो इसमें लिखा हुआ है शुरू में, देखिए आई हैड टेकन, तो इसमें क्या लिखेंगे आप शुरू में, हैविंग टेकन। आई हैड टेकन को काट के हैविंग टेकन द रॉन्ग ट्रेन, पूरा भरेंगे आप, हैविंग टेकन द रॉन्ग ट्रेन, इसको नहीं भरना आपको, इसको काट देना है। फिफ्थ देखेंगे, आई वॉज डेस्परेट टू गेट द बाथरूम, तो उसमें क्या क्या करेंगे आप, आई हैड को काट के क्या लेते हैं, हैविंग नॉट बाथड फॉर 2 डेज, ये यहाँ तक भरेंगे, और हैविंग भी साथ में लिखेंगे शुरू में। 6 देखिए, द स्टोन स्टेप्स, इसमें दे को काट के क्या लिख देंगे आप, विच, और कुछ नहीं करना आपको, दे को काट के आप विच लिख देंगे। विच वर वॉर्न डाउन, ये आप भरेंगे इसमें। द एक्टर रिसीव्ड हंड्रेड्स ऑफ लेटर्स फ्रॉम हिज फैंस, तो इसमें भी दे आस्क्ड को काट के क्या लिखेंगे, आस्किंग, क्या लिखेंगे आप, आस्किंग हिम टू सेंड देम हिज फोटोग्राफ।